अस्सलाम वालेकुम जी। हायर वॉशिंग मशीन है, नया मॉडल अभी लॉन्च हुआ है हमारा 85-1708। ये तकरीबन 8 किलो 8.5 किलो की वॉशिंग मशीन है। वन टच है। वन टच का मतलब ये है कि ये ऑटो रीस्टार्ट है। रीस्टार्ट से मुराद ये होता है कि लाइट गई है, लाइट आई है वापस, और जिस फीचर पे ये चल रही है वहीं से चलेगी। दूसरा ये है कि अगर किसी बंदे को इतना नॉलेज नहीं है, सपोज़ घर में कोई बंदा कहता है कि इजी फंक्शन इसमें मैं चला लूँ, जस्ट ऑन करूँ और स्टार्ट प्रेस कर दूँ, तो ये उस पर भी अपना वर्किंग करेगी। उसमें वॉश, रिंस, देन स्पिन तीनों काम करेगी। उसमें नॉर्मल फंक्शन ये सिलेक्ट करती है, ठीक है जी, अपने आप से। उसके अलावा ये इसका वाटर इनटेक पाइप है, ये यहाँ पे इंस्टॉल होता है इसके, ठीक है। और ये इसके अंदर लगी हुई है नेट, ये डस्ट को रिमूव करने के लिए होती है। अगर ये ब्लॉक होगी तो इसमें पानी नहीं आएगा, इसलिए इसको ये है कि हफ्ते 10 दिन बाद निकाल के साफ़ कर लिया जाए और दोबारा इसके ऊपर लगा दिया जाए, ठीक है, अगर पानी का प्रेशर किसी वजह से कम है, ठीक है जी। दूसरा इसमें है ये 2 फ़िल्टर लगे हुए हैं, लिन फ़िल्टर लगे हुए हैं, और इसको साफ़ करने का भी यही तरीका है। ये इस तरह इसको निकालेंगे, ये इस पर अगर कोई कचरा वगैरह फंसा हुआ है इसको उल्टी साइड सामने करके साफ़ करके क्लीन करके दोबारा इसको उसी पोजीशन में लगाएं जिसमें ये थी, ताकि ये प्रॉपर अपना काम कर सके, ठीक है जी। और ये इस तरह इसमें लगाते हैं, इसका ऊपर कुछ बटन लगा हुआ है ये, ठीक है जी। ये दूसरा भी है, ये भी सेम है। इसको हल्का सा प्रेस करेंगे, निकल आएगा, दोबारा इसको लगाएंगे तो ये इसी तरह लग जाएगा, ठीक है जी। उसके अलावा ये डिटर्जेंट बॉक्स है, इसमें आप सर्फ वगैरह डाल सकते हैं। इसमें सॉफ्टनर या कंफर्ट डालने की जगह नहीं है, ये सिर्फ आप इसमें डिटर्जेंट डाल सकते हैं, ठीक है जी। और उसके अलावा ये इसका लोड है, वही चार सूट हैं, इसके 4 सूट हैं और तकरीबन 8 कपड़े बनते हैं ये, और 8 कपड़ों से ज़्यादा इसमें लोड ना डालें ताकि ये बैलेंस हो। दूसरा बात ये है कि इसकी मशीन के बैलेंस का आपने ख्याल रखना है, जिस जगह ये रखी हुई है वहाँ पे जगह बैलेंस हो, ताकि ये प्रॉपर अपना जो है ना बैलेंस में चले और वाइब्रेशन वगैरह ना करे, ठीक है जी। उसके अलावा ये है कि अगर इसका डोर खुला है, सपोज़ इसमें एरर आ रहा है यूज़ दौरान सफ़र, अगर इसमें एरर आ जाता है E2 का, तो आप ये डोर खोल के दोबारा बंद करें। E2 एरर है डोर का, कि डोर इसका प्रॉपर क्लोज़ नहीं हो रहा, ठीक है जी। और उसमें अगर एरर आता है, इसमें सपोज़ ये पानी ले रही है, E1 का एरर अगर आ रहा है इसके अंदर, E1 का एरर अगर ये शो करती है, तो इसमें यह है कि पानी का जो इखराज है वो प्रॉपर नहीं हो रहा, ड्रेन पाइप वगैरह प्रॉपर अपनी जगह पे एडजस्ट नहीं है, या उसकी कोई ब्लॉकिंग है या उसमें कोई पंच हुआ है पाइप इसका, तो उसको अपनी जगह पे प्रॉपर कर दें बॉटम लेवल पे, ताकि इसका जो पानी का इखराज है वो सही हो जाए, ठीक है जी। और उसके अलावा ये है कि अगर ये चल रही है और डिसबैलेंस चल रही है, कपड़े इसमें डिसबैलेंस पड़े हुए हैं या ओवरलोडेड है, तो ये ड्रम बैक साइड पे टकराएगा और ये स्पिन पे नहीं जाएगी, दोबारा रेंज पे आ जाएगी। अगर इस तरह का अमल हो रहा है इसके अंदर, तो इसमें एरर शो करेगी E6 का एरर ये है कि वाटर लेवल सेंसर से रिलेटेड एरर आ रहा है, कि वो जो है ना इसके सेफ्टी स्विच का एरर है E3 एरर आ रहा है, मतलब ये ड्रम सेफ्टी स्विच के साथ टकरा रहा है और ये दोबारा पानी लेना शुरू हो गया। उसमें ये है कि कपड़ों को अपनी जगह बैलेंस करें, दोबारा मशीन को स्टार्ट कर दें, ठीक है जी। और उसके अलावा ये एरर आता है कि प्रॉब्लम आती है कि अगर सपोज़ ये मशीन स्पिन पे चली गई है, रिंस के बाद ये पानी ड्रेन आउट नहीं कर रही, तो उसमें अगर ड्रेन आउट नहीं कर रही तो वो ड्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, उसमें ये एरर शो करेगी E4 का। E4 अगर एरर आ रहा है तो मस्ट आपने प्रॉपर नीचे वायरिंग चेक करनी है, ड्रेन मोटर चेक करनी है, आया वो प्रॉपर प्लग उसका खींच रही है या नहीं खींच रही, 220 वहाँ पे आ रही है या नहीं, वो टेक्नीशियन प्रॉपर तरीके से चेक करे E4 एरर में, ठीक है जी। और बस ये इसके एरर आते हैं, जो नया मॉडल है ये। शुक्रिया।